कौवे पर बहुत सारी चींटियां लिपटी पड़ी हैं, लेकिन फिर भी ये कौवा वहां से हटने का नाम नहीं ले रहा है। अगर आपको लग रहा है कि शायद ये इसका घोंसला है, तो ऐसा नहीं है, बल्कि ये कौवा खुद इन चींटियों के पास आया है। दरअसल ये कौवा चींटियों से इस पा करा रहा है जैसे हम इंसान कराते हैं। इसके लिए कौवे चींटियों के पास जाकर बैठ जाते हैं और उनको अपने ऊपर चढ़ने देते हैं, जिससे ये चींटियां उन पर फॉर्मिक एसिड छोड़ती हैं, जो कौवों की बॉडी में चिपके पैरासाइट्स और जर्म्स के लिए पेस्टिसाइड का काम करता है। इससे कौवों को बहुत आराम मिलता है।